वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे? आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। तो बज चुके हैं सुबह के 5:30 लगभग। थोड़ी बहुत धूप भी निकल आई है। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग जाएंगे उधर मशीन सही करने। तो दिखाएंगे हम आपको वहाँ का व्यू और चलते हुए कैसे हम कौन सी उसमें काम करते हैं। तो फ्रेंड, मिलते हैं हम आपको कुछ देर में